ऐसा ही कुछ प्रॉब्लम है, आपको सेल करने में प्रॉब्लम जा रहा है, या फिर आपका रूरल एरिया है, आपको बड़े सिटीज़ में कांटेक्ट नहीं हो पा रहा है। कोशिश करूंगा अपने चैनल पे उन्हें एक प्लेटफॉर्म देके हम अगर आपकी सिटी अगर मुंबई हो तो मैं चाहूँगा कि अगर मुंबई के लोग अगर आपसे कांटेक्ट कर ले। मैं प्रणय और गाइन का पेट्स पार्क में अगेन आपका वेलकम करता हूँ। गाइस आज बेसिकली मैं मेरे स्टोर पे हूँ। अभी हाल ही में हमने हमारा पेट्स का स्टोर ओपन किया है, सो चल रहा है जैसा तैसा। और क्योंकि गाइस बहुत देखा था, काफ़ी लोग क्वालिटी डिमांड कर रहे थे, काफ़ी लोगों का सजेशन भी आया था क्यों ना आप एक जैसा आपसे मिलने के लिए लोगों को आपके फार्म पे आने से बेहतर है आप कहीं एज ऑफिस या इस प्रकार का आप नहीं कर लेते तो यहाँ पे लोग आपके आके मिल सके। तो वही सोचा और प्लान चल ही रहा था काफ़ी दिनों से स्टोर डालने का। तो अभी हम आ गए, अभी लगभग 2-3 महीना हुआ है हमारा स्टोर ओपन होगा। सो गाइस एक्चुअली आज वीडियो इस हिसाब से बना रहा था, एक हमारे सब्सक्राइबर है नांदेड़ करके जगह है महाराष्ट्र में, होप सो आपको आवाज़ आ रहा होगा। सो कुछ वर्ड्स यहाँ पे हैं, कुछ बाहर भी है। सो नांदेड़ में एक महाराष्ट्र में जगह है नांदेड़ करके, सो वहाँ के हमारे एक सब्सक्राइबर है जिन्होंने हमें कांटेक्ट किया था। उनका बेसिकली उन्होंने बजीज का सेटअप हमारा सेटअप देख के स्टार्ट किया था, बट उन्होंने कॉलोनी में स्टार्ट किया, जिसका असर ये हुआ है आज उनके पास लगभग 60 to 70 पेयर्स हैं बजीज के, और वो रेगुलरली ब्रीड कर रहा है। लगभग यानी कुछ 2 या 3 महीने पहले उन्होंने मुझे बोला था, प्रणय भाई मेरे पास चिक्स तो बहुत हो रहे हैं बट उन्हें सेल करने का बहुत प्रॉब्लम आ रहा है। सो मैंने बोला बजीज ऐसा सेल हो जाता है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस हमें रेट थोड़ा ऊपर नीचे कर लेना पड़ता है ताकि वो रुके ना रहे और जल्द से जल्द निकल जाए। सो उस हिसाब से बट हुआ यूँ है कि फिलहाल उनके पास 70 पे जैसे मैंने बोला था ब्रीड कर रहे हैं। उनके 2 महीने पहले उन्होंने मुझे बोला कि प्रणय भाई 120 या 150 पीस के आसपास उनके बच्चे निकले थे जो उन्होंने स्टॉक करके रखे थे, जो उन्हें सेल करना था, बट उन्हें कोई मिल नहीं रहा था। तो उन्होंने बोला भाई आपका ही देख के हमने स्टार्ट किया है जो भी। सो अभी नांदेड़ काफ़ी दूर नहीं है और उन्होंने मुझे नागपुर के पास ही उन्होंने डिलीवर करने का भी एक ऑप्शन दिया था। सो हमने उन्हें प्रॉमिस किया है कि उनके जितने भी चिक्स हो वो हम ले लेंगे। ले तो लेंगे, वो हमने उसे प्रॉमिस तो कर दिया है, बट अभी उनका बाद में मूड हुआ कि उन्हें और बढ़ाना था सेटअप। तो अभी मैं एक वीडियो डालता हूँ उनके सेटअप का। उन्होंने इतना ब्यूटीफुल सेटअप बनाया है। ये जो 70 पेयर थे वो तो पहले उनके ब्रीड कर ही रहे थे, वो तो अलग। उसके बाद उन्होंने अभी लगभग उनके 300 पेयर्स के लिए एक नया सेटअप बनाया है। सो उन्होंने हमें उसका वीडियो भेजा, तो मैं आपके साथ वो दिखाता हूँ, शेयर करता हूँ, आप वो देखिए वीडियो। कुछ उनके लिए अगर सजेशन होगा तो उन्हें कमेंट करके आप बताइए कि अगर कुछ सजेशन होगा उसमें करने लायक। मेरे हिसाब से तो काफ़ी ज़बरदस्त सेटअप बनाया उन्होंने, बट अगर आपका कुछ सजेशन होगा तो भी सही है, आप भी उन्हें कुछ सजेस्ट कर सकते हैं। सो ये वीडियो देख लीजिए पहले आप, उनके पहले क्वांटिटी देखिए किस हिसाब से उनके यहाँ बच्चे आ रहे हैं। उनका एडवांटेज ये है कि काफ़ी ग्रीनरी है आजू बाजू, सो एटमॉस्फेयर काफ़ी अच्छा मिल रहा है उन्हें। और मेन मतलब ना उन्होंने मल्टीवेटर भी स्टार्ट किया उनको, ना कुछ किया है, ब्रीड ज़बरदस्त मिल रहा है। मैं ही शौक हो गया था इतना ब्रीड आप ला कैसे रहे। और मेन मतलब आपने जुल्फिकर भाई का देखा होगा वीडियो, उनकी तरह ये भी ब्रीड कर रहे हैं। और जैसे उन्होंने स्टार्टिंग में कुछ पेयर्स लाए थे, उनके बाद आज उन्होंने 700 पेयर्स का फार्म बनाया जुल्फिकर भाई ने। पैरट डिपांग का आपको अगर फॉलो करते होंगे उनके तो आपको पता होगा। सो 700 पेयर्स का फार्म है उनका। सो उस हिसाब से इन्होंने स्टार्ट किया है, बट हमें उन्हें प्रॉमिस किया है कि जितने भी आपके अगर सेल नहीं हो रहा है तो हमें कांटेक्ट कीजिए, हम ट्राई करेंगे उनका सेल करा के दें। और नहीं कुछ सेल हुआ तो मैं स्टॉक कर लूँगा, क्योंकि मेरा भी प्लान आगे काफ़ी बढ़ाने का है। सो अगर अच्छी ब्लड लाइन होगी तो हम रख लेंगे। सो आप वीडियो देखिएगा और कुछ सजेशन होगा तो मुझे प्लीज़ बताइए। सो गाइज देखेंगे आप, ये है इनका केज और ये विड्थ में लगभग 9 फीट है और ऐसे लंबाई में ये लगभग इन्होंने 16 फीट बनाया है न्यू बैच के लिए। सो ये जो जितने भी आप बर्ड्स देख रहे हैं ये इनका पुराना केज है जहाँ पे 70 पेयर्स इनके ब्रीडिंग पे लगे हुए हैं।
और यहाँ पे इन्होंने साइड में अच्छा बढ़िया और बड़ा केज अच्छा बनाया है, जहाँ पे लगभग इनका प्लान है 300 से 500 पेयर भी रख सकते हैं। सो ये आप देखेंगे 70 पेयर इनका कांस्टेंट लगे हुए हैं और इनको ज़बरदस्त ब्रीड मिल रहा है। और मेन मतलब इन्होंने कहीं से खरीद के नहीं लाया है, स्टार्टिंग में कुछ लाए थे बट उसी से उन्होंने डेवलप कर करके, जबकि उनको ज़्यादा नॉलेज नहीं था उस बारे में, बट एक्सपीरियंस गाइस ये मैटर करता है। अभी आप देखेंगे ये केज इन्होंने इस तरह से बनाया है, यहाँ पे जितने भी आप देखेंगे ये सारे उनके घर के निकले हुए चिक्स है। अब आप सोच सकते हैं कितने अमाउंट में इनके चिक्स निकल रहे हैं। ये देखिए नीचे में आपको दिखाएंगे वो भी केज के अंदर। ये तो उन्होंने कुछ 100 पीस छोड़ दिए हैं, बट इसके अलावा भी उसके ये जो केज आप देख रहे हैं इसमें पूरे भरे हुए हैं। ये सारे के सारे इनका होम ब्रीड है। अब सोचिएगा इस प्रोडक्शन लेवल, और मेन मतलब ना ये कुछ मल्टीविटामिन चलाते हैं ना कुछ, ये तो इस ये रहता है गाइस। हम बहुत कुछ सोचते हैं कि बर्ड को ये चाहिए वो चाहिए, बट जिसका लक रहता है उनके पास भी काफ़ी कुछ काफ़ी अच्छा चल जाता है। सो इस तरह से है, काफ़ी अच्छी हेल्दी बर्ड्स है, बच्चे भी काफ़ी अच्छे निकल रहे हैं। सो वही है, एक प्रॉब्लम हो सकता है ब्लड लाइन का, बट इनको आगे जाके चेंज करना पड़ सकता है। सो वो मैं उनको सजेस्ट कर दूंगा उस हिसाब से। बट ये इनका सेटअप है गाइस, यहाँ पे उनका लगभग प्लान है। ये सारे ही सारे इनके बच्चे हैं। सो अभी आप देखेंगे ये सारे ही बच्चे, अभी इनका प्लान आगे अभी छोड़ भी दिया होगा। अभी तक ये वीडियो मुझे लगभग उन्होंने 3-4 दिन हो गए सेंड किया था, बट काफ़ी सुंदर सेटअप। अभी फ़िलहाल 50 मटकियाँ उन्होंने लगा दी है सेटअप में, और अभी आगे प्रोसेस उनका चल रहा है। और उनके ब्रीडिंग पे जैसे के तैसे वहाँ पे सेट है, वो चल ही रहे हैं। और अभी भी प्रोग्रेस, अभी भी काफ़ी मटकियों में अंडे हैं, बच्चे हैं। सो इसी तरह से गाइस आपके पास भी अगर होंगे वीडियोस प्रॉपर तो भेजिए मुझे, हम डिस्प्ले करेंगे अपने चैनल पे। वीडियो तो उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छा लगा उनका सेटअप। अगर गाइस आपका भी ऐसा ही कुछ प्रॉब्लम है, आपको सेल करने में प्रॉब्लम जा रहा है, या फिर आपका रूरल एरिया है, आपको बड़े सिटीज़ में कांटेक्ट नहीं हो पा रहा है, तो मैंने इसके पहले भी एक सजेशन दिया था। आप मुझे व्हाट्सएप पे आपका जो सेटअप होगा या आपके बर्ड्स हो गए, आप उनको मुझ तक पहुँचाइए, ये वीडियो उनके पहुँचाइए। मैं कोशिश करूँगा अपने चैनल पे उन्हें एक प्लेटफॉर्म देके हम अगर आपकी सिटी अगर मुंबई हो, तो मैं चाहूँगा कि अगर मुंबई के लोग अगर आपसे कांटेक्ट कर ले मेरे चैनल के थ्रू, तो उससे बड़ी खुशी की बात और क्या होगी। तो हम ट्राई करेंगे, अगर आपने आपका बहुत अगर क्वांटिटी मैं देखूंगा, अगर घर का सेटअप है, रियल सेटअप है, ट्रेडिंग नहीं गई यहाँ से बर्ड लाना और वहाँ देना वाला अपन ये नहीं करेंगे। बट अगर प्रॉपर आपका सेटअप होगा और आपके यहाँ का ब्रीड होगा, तो मुझे कांटेक्ट कीजिए, मुझे आपका सेटअप दिखाइए। अगर आपके बर्ड्स बहुत ही अच्छे होंगे, कंडीशन बहुत ही अच्छी होगी, तो हम अपने चैनल पर डालेंगे, और चैनल पर डालने के बाद हम आपको कनेक्ट करेंगे। अगर आप सूरत में बैठे हैं तो सूरत के लोग आपसे कांटेक्ट कर पाए, इस हिसाब से हम वीडियो को डिस्प्ले करेंगे कि बॉस ये सूरत के बंदे हैं, उनसे आप अब अपनी रिस्क पे वही सूरत में अगर आप होगे तो वही के वही आप जाके उनके सेटअप पे जाके आप विजिट करके बर्ड्स ले सकते हैं। तो उस हिसाब से हम कांटेक्ट करेंगे पब्लिक टू पब्लिक। सो अगर ये आइडिया अच्छा लगा होगा, सो व्हाट्सएप पे आपके वीडियोस आप मुझे भेज सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दे देता हूँ व्हाट्सएप का। सो प्लीज़ गाइस उस पर काफ़ी सारे मैसेज ना करते हुए, जो अगर काम का मैसेज होगा या फिर जो इस रिलेटेड होगा, सो उस रिलेटेड अगर मैसेज करें तो बहुत ही बढ़िया है। सो कोशिश करेंगे इसी तरह मैं अपने चैनल पे आप उसे डालूँ और आपका कॉन्टैक्ट आगे बढ़ा सकूँ, या फिर आप कहीं भी मुंबई में हो तो मुंबई के पब्लिक आप एटलीस्ट आपसे कॉन्टैक्ट करें और आपके सेटअप में आके विजिट करके उनको अगर बर्ड्स चाहिए होगा तो बहुत ही अच्छा है। ऑब्वियस टू ऑब्वियस हम जुड़ाने की कोशिश करें। फिर मैं कीप वॉचिंग एंकर फेस बात, और बहुत अच्छा लगा मेरे से आपसे मिलकर और कैमरे के सामने आके। चलिए